रेक्सोकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में आइए जानते हैं। क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। 116 रुपये इसका प्राइस है। प्राइस तो बढ़ता रहता है समय के हिसाब से। और ये सिप्ला कंपनी बनाती है। और इसका फार्मूला है, देखिए, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोरामिड एंड क्लोरोफेरामिन मेलामेट कफ सिरप। ये खांसी सिरप है। जैसे खांसी सिरप में आता है कि जैसे खांसी सिरप में सूखी खांसी में ज़्यादा काम करता है। सूखी खांसी ही के लिए ज़्यादातर प्रयोग इसको किया जाता है। और जैसे गले में खराश, जैसे नाक बहना, नाक से पानी आना और गले में खराश होता है, एलर्जी वाली खांसी भी ठीक हो जाएगी। और ये एलर्जी वाली भी खांसी ठीक हो सकती है। ज़्यादा दिन से आ रही है खांसी तो नहीं ठीक आ रहा है, तो इसको संग एक एंटीबायोटिक लेना ज़रूरी है। कोई भी एक एंटीबायोटिक ले सकते हैं आप अपने डॉक्टर के हिसाब से। अगर नज़दीकी डॉक्टर देख के उसी से कोई भी एंटीबायोटिक लेना ज़रूरी है जब ज़्यादा दिन से आ रही है खांसी तो। 5 एडल्ट का डोज है 5 ml। 4 टाइम ले सकते हैं डेली। एडल्ट 5 ml दिन में 4 टाइम ले सकते हैं डेली। 6 ईयर्स के ऊपर के बच्चे 2.5 ml ले सकते हैं दिन में 4 बार। 6 साल के ऊपर के बच्चे। और ज़्यादा डोज लेने से नींद आ सकती है उसमें, और तो सुस्ती भी आ सकती है।